ये हमारे कुलदीप कुमार बागली ये छोलापंती कर रहे हैं। ये 2-3 दरवाज़ों में जालियां लग चुकी है, एक दरवाजे में जाली लगनी बाकी है। बहुत जल्द ये भी हो जाएगा। राम राम दोस्तों, सभी को जय राम जी की। अब हम चलते हैं, बाय बाय। मुंह में कील रखी एकदम भीतर न चली जा, फिर केक रहा है। काट लिया तुम अपने हम्म। तुम बगा जा तुम बगा